तो देखिए अब मेरी कार ये उसकी अनबॉक्सिंग हो गई गाइस। तू बोल गया तू कौन सी कार लाया है दिखाना। हमने अब तुम कौन सी गाड़ी लाया है? और अरे तो देसी दूध मुझे वाले के पास है। ओ भाई बता दी अरे भाई ना तो गाड़ी कितने अब इसका बटन डाल ले तो बहुत अच्छी